स्टेट सेंटिनल में आपका स्वागत। मैं हूं रविंद्र सिंह। जो मैं आपको बताने जा रहा हूं ध्यान से सुनिएगा। प्राइम टाइम का वक्त हो चुका है और आपका वक्त जाया नहीं करूंगा। कुछ इन्फॉर्मेटिव जानकारी आप तक पहुंचाऊंगा। कमेंट बॉक्स में बताना मैं कितना सही हूं और कितना गलत हूं। कुछ कहने जा रहा हूं आपसे। जो हमसे कहा गया, हमारे दिमाग में डाला गया, वही हमने बोलना शुरू कर दिया। हमसे कहा गया हमें जम्मू का डोगरा सीएम चाहिए, जम्मू का मुख्यमंत्री चाहिए। एक पॉलिटिकल पार्टी ने हमें बोला, भारतीय जनता पार्टी ने बोला, साहब घुमा फिरा के बात क्या करें। उन्होंने इसलिए बोला ताकि आप उनको इतना सक्षम बना दो, इतनी सीट्स जम्मू से लाकर दे दो कि वो सरकार बना सकें और जम्मू का सीएम ला सकें। और आपको ये लॉलीपॉप दिया उन्होंने, लॉलीपॉप। आपको बेवकूफ बनाया इस बात पर कि जम्मू का मुख्यमंत्री होना चाहिए। मैं ऐसा क्यों कह रहा हूं? ये मैं भी चाहता हूं कि जम्मू का सीएम हो, मैं भी चाहता हूं कि डोगरा मुख्यमंत्री हो, लेकिन ये एक तरफा है। दूसरी तरफ क्या है? क्या सिर्फ हमें जम्मू का मुख्यमंत्री चाहिए? क्या डोगरा सीएम होना चाहिए? क्या डोगरा एलजी नहीं होना चाहिए? क्या डोगरा डीजीपी नहीं होना चाहिए? क्या डोगरा म्युनिसिपल कमिश्नर नहीं होना चाहिए? क्या डोगरा चीफ सेक्रेटरी नहीं होना चाहिए? क्या डोगरा प्रिंसिपल सेक्रेटरी नहीं होना चाहिए? क्या डोगरा एडमिनिस्ट्रेटिव ने नहीं होने चाहिए? हमें कहा गया सिर्फ डोगरा मुख्यमंत्री चाहिए। जानते हो क्यों? अपने फायदे के लिए। डोगरा मुख्यमंत्री कैसे बनता? जब भाजपा की सरकार आती, जब आप उनको इतना मजबूत कर देते। इसमें भी उन्होंने अपना फायदा ढूंढा और हमने बोलना शुरू कर दिया कि डोगरा मुख्यमंत्री होना चाहिए। हमें इमोशनली हिट किया गया, हमारे चेतना को हिला दिया उन्होंने, कब्जा कर लिया हमारे दिमाग पर और ये स्लोगन बना दिया हमने इस इलेक्शन में। फिर भी जम्मू के लोगों ने प्रॉपर्टी टैक्स के बावजूद, स्मार्ट मीटर के बावजूद, टैक्सेस में दबे होने के बावजूद, नौकरियों में बड़े घोटाले के बावजूद आपको 29 सीटें दे दी। डोगरा सीएम नहीं दे पाए, कोशिश की उन्होंने, आप पूरी तरह से कामयाब नहीं हो पाए। दो ना ये स्लोगन की डोगरा एलजी होना चाहिए, कहो ना डोगरा डीजीपी होना चाहिए, कहो ना डोगरा म्युनिसिपल कमिश्नर होना चाहिए। सभी पोस्टों पर जम्मू की डोगरा होना चाहिए। ये तो आपके हाथ में है, ये तो केंद्र ने करना है ना, जिन्होंने ये स्लोगन दिया है कि डोगरा मुख्यमंत्री होना चाहिए। आपको इस बार भाजपा को जम्मू ने 29 सीटें दी है, आपको 29 सीटें। क्या जितने टैक्स आपने थोपे हैं, मुझे याद है जब प्रॉपर्टी टैक्स लगने जा रहा था, उसकी बातचीत चल रही थी। उस वक्त के मेयर जो भारतीय जनता पार्टी से आते हैं, मैं उनके पास गया, मैंने कहा साहब ये ठीक है प्रॉपर्टी टैक्स जम्मू पर? उन्होंने कहा ठीक तो है, कितना देना है आपको साल का? 100 रुपया और 150 रुपया, क्या फर्क पड़ेगा इससे? देश की तरक्की होगी, जम्मू कश्मीर की तरक्की होगी। ये उदाहरण उन्होंने दिया था मेयर साहब ने जो भाजपा से आते हैं। एक उदाहरण मैं देता हूं आपको। सारे जम्मू वालों के पास जियो सिम होगी। शुरुआती दौर में जियो सिम का क्या रेट चुकाते थे आप? क्या प्राइस थी उसकी? मुफ्त। 1 साल 2 साल आपको मुफ्त दिया, शुरुआत की। आज क्या रेट चुका रहे हो उसका? आज कितने का प्लान है उसका? समझ आ रहा है आपको? ये आपको सभी टैक्सेस लगाने चाहिए, क्योंकि किसी भी स्टेट, यूटी और देश को आगे बढ़ाने के लिए टैक्सेस तो सरकार लोगों से लेने हैं, लेकिन उससे पहले आपको यह सुनिश्चित करना है क्या जम्मू कश्मीर की आवाम इस लायक है? क्या आपने मिनिमम वेजेस एक्ट पूरी तरह से लागू किया? और जो मिनिमम वेजेस एक्ट को नहीं मानते हैं उन पर कोई कार्रवाई की? नहीं की। मिनिमम वेजेस एक्ट किसी भी टैक्स को लगाने से पहले सुनिश्चित करना होता है। उसका मतलब यह होता है कि कोई भी आदमी जम्मू कश्मीर में किसी दुकान पे काम करता है, कोई लेबर का काम करता है, कोई इलेक्ट्रिशियन है, किसी के पास काम करता है, किसी का एम्प्लॉय है, उसकी एक दिन की सैलरी कितनी होनी चाहिए? अगर स्मार्ट मीटर आपको महीने का 5,000 रुपया भरता है, हम एक एवरेज लेके चलते हैं, 5,000 रुपया आपको बिजली का बिल भरना है, तो एक नॉर्मल आदमी की जो सैलरी वो 18,000 होनी चाहिए।
यानी कि 500 से 600 रुपया रोज का वो कमाए तभी आपको दे पाएगा। क्या आपने ये कभी किया? आपने सिर्फ टैक्स ठोक दिए। उसके बावजूद भी जम्मू ने आपको 29 सीटें दी। 2014 में 25 थी और आप डिंडोरा पीट रहे हो। ऐतिहासिक परफॉर्मेंस, अब तक का सबसे बेस्ट परफॉर्मेंस। तो मैं उम्मीद करता हूं आपसे, मैं उम्मीद करता हूं कि जिस तरह से आपने ये लाइन जम्मू के लोगों को सिखा दी है, उनके दिमाग में ठूस दी है कि जम्मू का डोगरा सीएम होना चाहिए, वो तो लोगों के हाथ में है डोगरा सीएम देना। वो वोट देंगे, आपकी सरकार बनेगी तो सीएम आएगा। आपने उनसे भीख मांगी और ये लाइन दे दी उनको इमोशनल ब्लैकमेल करने के लिए। जो आपके हाथ में है वो क्यों नहीं देते? जम्मू का डोगरा एलजी क्यों नहीं देते? जम्मू का डोगरा म्युनिसिपल कमिश्नर क्यों नहीं देते? जम्मू का डोगरा डीजीपी क्यों नहीं देते? क्यों नहीं देते? ये तो आपके हाथ में है। या सिर्फ हर चीज में अपना फायदा ढूंढना है? मैंने ये सवाल उठाए हैं। मेरे व्यूवर्स जो मुझे वॉच करते हैं, कमेंट बॉक्स में बता देना ये कितना सही है, कितना गलत। और अगर ये कब कहने जा रहे हो? डोगरा एलजी, डोगरा डीजीपी, डोगरा म्युनिसिपल कमिश्नर, डोगरा एडमिनिस्ट्रेशन में हेड कब देने जा रहे हो? जो कश्मीर में पोस्ट है उनको 2 कश्मीरी लोकल तो होगा, आपकी बात तो सुनेगा, उसको आपकी प्रॉब्लम समझ तो आएगी। जम्मू कश्मीर चाहता क्या है वो ज्यादा अंडरस्टैंड कर पाएगा। वनस्पत की जो बाहर से आया है, कई किलोमीटर, हजारों किलोमीटर दूर से आप पर रूल करने के लिए आए हैं, वो नहीं समझ पाएंगे इस बात को। कब कहने जा रहे हो ये? डोगरा सीएम तो भूल जाओ, वो तो इलेक्शन हो गए, 5 साल निकल गए आपके। ये सब कब कहने जा रहे हो? मैं इंतजार कर रहा हूं, क्योंकि केंद्र में सरकार आपकी है। आप सब कर सकते हो, आप सब कर सकते हो। जम्मू कश्मीर में सरकार तो बनने जा रही है एनसी की, चीफ मिनिस्टर उमर अब्दुल्ला साहब होंगे, लेकिन पावर सारी अभी भी एलजी के पास है। वो पहले ही, आपने चुनाव से पहले ही वो सब कर दिया। सोचना जम्मू वालों इस पर, इस वीडियो के बारे में सोचना और एक ऑनेस्ट कमेंट करना इस पर। आपको क्या लगता है इस वीडियो के बारे में? अगर कोई कार्यकर्ता भी है किसी पार्टी का तो उस सर्कल से बाहर निकलकर कमेंट करे, जम्मू कश्मीर का वासी हो, महसूस करे अपने आप को, फिर कमेंट करे। मुझे इंतजार रहेगा, क्योंकि ये प्राइम टाइम जो है ये बड़ा इंपॉर्टेंट वक्त होता है आप लोगों का। ये आप लोगों के साथ बिताता हूं और मैं कोशिश करता हूं कि वैलिड इश्यू लेकर इस टाइम में आपके सामने हाजिर हूं। कैसा लगा आपको ये वीडियो? और कमेंट बॉक्स में जरूर बताना ये सब कब करने जा रहे हो। शुभम कुमार के साथ रविंद्र सिंह, द स्टेट सेंटिनल के लिए।